आर जी 24 चैनल वालों अज असी एक अज बहुत ही महान शक्ति जो कि एक बहुत ही अपनी जिंदगी घालना घाल के सरदार जगतार सिंह बंबे वाले जो कि साडे पिंड दे विच बहुत ही समाज सेवी काम कर रहे ने, स्कूल नूं होर पंचायत नूं होर गरीब गुरबा कोई ब्याह शादी नूं कोई लड़की दे ब्याह शादी नूं बहुत ही साडी हैल्प करदे हन। अते उहनां नाल असी अज इंटरव्यू ते गल्लबात पुछदे हां सारी वी जो साडे पिंड दे विच एक एडे एक गरीब किसान दे घरे जन्म लै के एक बहुत ही घालना घाल के अपनी जिंदगी दे विच तरक्की करके इत्थों तक पहुँचे ने। मैं कहना उन्होंने दस्या कि जिंदगी दे विच एक साडे कोले एक बंदे नाल एक ट्रक सीगा जिहड़ा कि सानू अद्धा ट्रक आउंदा सीगा। अज मैं कहना भी उन्होंने दस्या भी एक पता नहीं एक दो तीन ट्रांसपोर्टां दे मालक वा मालका ते बड़ी परमात्मा दी उन्होंने कृपा वा। उन्होंने असी इंटरव्यू च सारी गल पुछदे हां भी किवें इंसान जिंदगी विच तरक्की करदा अते किवें इंसान अपनियां उच्चियां बुलंदियां नूं छूंदा वा, ते उन्होंने सानू बहुत ही विस्तार नाल दस्या। आओ आपां गल्लबात करिए सरदार जगतार सिंह बंबे वाले ते सानू भले तरक्की वास्ते अते जिंदगी विच घालना घालण वास्ते सानू की कहिंदे आ। हांजी ਤੁਹਾਡੀ ਲਾਈਫ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਆ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦੱਸੋ ਜੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ, ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਿੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਚਰਨਾ ਪਾਓ ਸੀਗਾ। ਕਿੰਨੀ ਤੁਸੀਂ ਘਾਲਣਾ ਘਾਲੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਤਪੱਸਿਆ ਕੀਤੀਆਂ, ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਿਆ ਜੀ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਚਰਨਾ ਪਾਓ। ਹਾਂਜੀ ਸਰਦਾਰ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਰ ਜੀ 24 ਨਿਊਜ਼ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਘਰ ਆ ਕੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਕਾਬਲ ਸਮਝਿਆ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਰਹੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਛੀ ਆ ਬਈ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ, ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ। ਹਾਂਜੀ। ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 73 'ਚ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਬੰਬੇ ਚਲਾ ਗਿਆ ਜੀ। ਬੰਬੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੇ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਏ ਸੀ ਮਿਲਟਰੀ 'ਚੋਂ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਨੇਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਿੱਤੀ ਜੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਪਾਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਪਰ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰਕ ਪਿਤਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਟਰੱਕ ਲਾਈਨ 'ਚ ਸੀਗੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ 'ਚ, ਉਹ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਮੰਨਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਟਰੱਕ ਲਾਈਨ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਪਾਤਾ ਫਿਰ। ਠੀਕ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਾਂ ਮਿਲਟ ਨੇਵੀ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਪਰ ਮੈਂ ਗਿਆ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਦਾ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਧੰਦਾ ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੈ, ਡਿਫੀਕਲਟ, ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਇੱਕ ਮਨ ਮਾਰ ਕੇ ਕੀਤਾ। ਹਾਂਜੀ। ਉਹ ਕਿ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਗਏ। ਠੀਕ ਹੈ। ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਜਿਵੇਂ ਬੰਬੇ, ਕਲਕੱਤਾ, ਦਿੱਲੀ, ਕੋਇਮਤੂਰ, ਬੰਗਲੌਰ, 10 ਸਾਲ ਦੇ ਪੀਰੀਅਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਇੰਡੀਆ ਗਾਇਆ ਜੀ। ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜੀ ਚੰਦਰਪੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਪੈਂਦਾ ਵਾ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਗਏ ਸੀਗੇ ਜੀ? ਇਹ 73 ਦੀ ਜੂਨ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਬੰਬੇ ਵਾਸਤੇ ਰਵਾਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ। 73 'ਚ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ। ਫਿਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜੀ? ਉੱਥੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਚਲੇ ਗਏ ਜਾ ਕੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਨੇਵੀ 'ਚ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਿੱਤੀ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਭਰਤੀ ਹੋਇਆ ਪਰ ਮੈਂ ਨੇਵੀ ਗਿਆ ਨਹੀਂ, ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਲਾਈਨ 'ਚ ਹੀ ਪੈ ਗਿਆ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ। ਠੀਕ ਹੈ। ਫਿਰ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਲਾਈਨ 'ਚ ਪੈ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੂਝ ਬੂਝ ਨਾਲ ਕਰਿਆ, ਬਾਕੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਵੀ ਹੱਥ ਸੀ ਸਾਰਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਨੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਲਾਈਨ 'ਚ ਪਾਇਆ ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਕਿੰਨੇ ਟਰੱਕ ਸੀਗੇ ਜੀ? ਪਾਰਟਨਰਸ਼ਿਪ 'ਚ 50 ਅੱਧਾ ਟਰੱਕ ਸੀ, ਹਿੱਸੇ 'ਚ ਸੀ। ਅੱਛਾ। ਅੱਧਾ ਟਰੱਕ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਦੋ ਪਾਰਟਨਰ ਸੀ, ਅੱਧਾ ਟਰੱਕ ਸੀ। ਹਾਂ। ਅਤੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਕਿੰਨੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ? 2 ਸਾਲ ਉਹ ਸਾਂਝਾ ਟਰੱਕ ਚਲਾਇਆ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਟਰੱਕ ਹੋਰ ਪਾਇਆ ਤਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਰ ਲਿਆ ਬਾਅਦ 'ਚ।
हाँ दो ट्रक हो गए, दो चो फिर एक एक कर लिया दोनों पार्टनर ने, तो फिर एक ले एक तो फिर महाराज ने फिर होर चंगी तरह चढ़ती कला की। 78 फिर तीजा पाया, 79 फिर चौथा पाया, 81 फिर पंजवा पाया, फिर 81 फिर मैरिज हो गए नवंबर महीने। हाँ जी फिर ट्रकों से ड्राइवर आप जाना छड़ता, ड्राइवर ड्राइवर रख के सारे काम करवाए। ठीक है फिर सर। किन्ने भाई जी काम करने वाले? असं फादर साहब से साढ़े तो नाल साढ़े पिता दो ब्रदर से, एक ब्रदर से मेरा और हाँ दोनों कट्ठे से, वो पढ़ता से मैं काम करता से। जो थोड़ा पार्टनर जी वह थोड़ा आउट करता कि कट्ठे नहीं? उन्होंने आपका बिजनेस चलाया, उन्होंने बहुत सोहना बिजनेस है अपने गल बधे हो भी। हाँ उन्होंने भी बहुत सोहना बिजनेस है। हाँ जी अपना भी बहुत सोहना। उस तो बाद जी उस तो बाद फिर मैं एक जिला महाराष्ट्र के बच्च वो डेल्प सीगा हो रहा सीगा। हाँ जी तो वो जो देखा भी इतने बिजनेस ज़्यादा है, कोले दी खदाना लगियां सी। हाँ जी उत्थे पंजाबी लोग घट सीगे। हाँ जी तो पंजाबी लोग ट्रक जाते बहुत सी पंजाबियों के, लेकिन उत्थे कोई ऑफिस नहीं सी जी ट्रकों का। ठीक है तो फिर आप ऑफिस खोल के बह गए, तो पंजाबी ट्रकों जो पंजाब के ट्रक जाते उन्होंने लोड कराते 100-100 ट्रक रोज लोड कराते, तो वेद फिर ऑफिस चंगा चल पाया। फिर उतन की इंडस्ट्री ने सू ठेकेदार बनाता सीम ट्रांसपोर्ट का, कोल ट्रांसपोर्टिंग का, वो फिर असं पिछा मुड़ के नहीं देखा फिर। ठीक है कामयाब हो। ठीक है तो हम इस टाइम थोड़े किन्ने ट्रांसपोर्ट कि गड्डिया जी, कि ड्राइवर है, कि लेबर न अपने तनखा अपना भी आप रुजगार दिता है जी? हम अपने को 360 वर्कर है। ठीक है जी जिदे चो 12 लाख रुपया असं पेमेंट दिने, 5 लाख रुपया दिने 5 तरीक न, 7 लाख दिने 12 तरीक न। ठीक है तो ये चो सुपरवाइजर भी है 360 सुपरवाइजर भी 25, तो बाकी 107 ट्रक है जी, होर मशीन भी है, लोडर वगैरह है 10 लोडर है, पोक लेना है। अच्छा जी ये सारी जिंदगी घर ना घर तो बाद सोनू कोई यह जी कोई कोई माड़ी घटना जी जिंदगी हम तक भुली ना हो जी, वो सू दस सेहत तौर पर देखिए तो हार्ट का ऑपरेशन होया, उदू पहला एक दो एक्सीडेंट भी हो उन्हें बचिया। ठीक है जी फिर एक बार थोड़ा जहा कारोबार डामाडोल हो गया 2001। ठीक है उदो फिर 25 ट्रक से ट्रक 25 ट्रकों चो ट्रांसपोर्ट पूरे ऑल ओवर इंडिया फेल हो चुकी से। हाँ जी तो असं भी काम वह फिर कट करता। हाँ ठीक है फिर परिवारक परिवार वालों अलग अलग हो गए दोनों भरा। हाँ जी वो पंजाब आ गया, मैं उत्ते मेरा बेटा उत्थे रहे। हाँ जी उत्थे रह के फिर 2-3 साल रहे कामयाब, फिर दोबारे महाराज ने बांह फड़ी तो कामयाब हो गए फिर। हाँ जी आज तुम बेटे की गल की है भी ये हूँ थोड़ा जरा जो पंजाब के आने तो थोड़े हूँ चंद्रपुर के कौन कम संभाल रहे इस टाइम जी? वो बेटा ही संभाल रहा है, बेटा संभाल वो 35 साल की उम्र है। हाँ जी हाँ पूरा संभाल रहा। शादी हुई है उसकी? शादी होगी, 2 बच्चे। ठीक है एक सर दसो सू गल जो थोड़ा जीवन साथी है माता जी आ तुझे दस भी मैं शादी तो बाद इन्हों का सू सहयोग रहा कि साथ दिता इन्हें यह छोटे ना जिंदगी की घर के कोई भी काम बिना इन्ह तो करद तो नहीं हो सकता। हाँ जिन्ना इन्हों का संयोग रहा बहुत ज्यादा उन्हों बयान नहीं किया जा सकता। ठीक है बहुत ज्यादा संयोग रहा वो निगे सुभा दे कदम कोई रौला रुपा नहीं। ठीक है बहुत शायद हर हर एक चीज़ पिछे घर कोई तकलीफ गई है तभी कदे पैसा ज्यादा आ गया भी कोई माण नहीं किया, पैसा घट भी रहा भी नहीं किया, हमेशा नाल खड़े रहे थंब बन के खड़े रहे। ठीक है इन्हों पिछला पिंड कहड़ा सी इन्हों पिंड फतेहगढ़ जिले के बौड़ पिंड पैंदा। ठीक है फतेहगढ़ जिले अपना पंजाब जी पैंदा पंजाब जी। हाँ ठीक है उत्थे इन्हां दे 2 भरा आया 3 भैण सी ते वो सारे वधिया भी जगह। ठीक है इन्हां दे माता पिता पाकिस्तान चो आए सी 47। ठीक है अच्छा जी तुम इतने तक गल करा तो मैंने पता ही है भी तुम बहुत सोशल वर्क करते हैं भी होर तुम जो कोई समाज सेवी काम करते उन्होंने बारे भी सू माड़ा चरणा पाओ जी। वो उत्थे भी जिते मैं रहना गुरुद्वारा साहब की सेवा की 12 साल
ज़्यादा मैं पंथ का काम ज़्यादा करके खुश हाँ, सिखी च बाणे च रहना करना उ लोगों प्रेरदा वा। 12 साल मैं जिनी सेवा की उत्थे जिनी भी संगत है पंजाबी होने के नाते मेरे ख्याल पंजाब तुम किसी गुरुद्वारे चले जाओ थोड़े उन्हें पंजाबी नहीं मिलने जिन्हें उ चंद्रपुर पंजाबी मिल गए 97% लोग सिख है उत्थे 97% भलाई का काम उत्थे कोई भी अपने समाज का आदमी कोई जरूरत बनता है किसी पैसे की लोड़ है किसी लड़कियों के ब्याह शादियों जरूरत पैंदी है वो हर टाइम उन्हें सहायता की जाती है कोई बीमार हो गया उन्होंने भी पैसा दिता जाता है लोड़बंद की सहायता पूरी करते हैं दिलों करते हैं लोड़बंद हो बाकी उत्थे मैनू 2-3 समाजा का हिंदू मुसलमान सिख 3 समाज से सिख समाज का मैं मोढ़ी होने के नाते हिंदू सिख मुसलमान च लड़ाई हो दंगे होने का डर से डीसी ने मैनू सद के कह भी गल सब तुम इनू सुलटाओ तुम 3 महीने का मैं टाइम दिना जी। मैं फिर दोनों धिरों 3 महीने मैनू लग गए सुलटाने दंगे फसाद नहीं होने दते तो फिर मैं उन्होंने राजपाल तो दिल्ली तो समाज सेव करके अवार्ड दिता 2015 तो फिर 16 च एक मैनू दिता अवार्ड दिता शांति दूत शांति जोड़ा समाज से रतन मिलया तो समाज के कामों वास्ते मिलया जो शांति दूत का मिलया समाजों के दंगे रोकने वास्ते सूझबूझ नाल वास्ते शांति रखने वास्ते शांति दूत अवार्ड मिलया दिल्ली तो हुण तुसीं सानूं इह दसो भी हुण तुसीं इस टाइम जिहड़ा तुहाडी होर इच्छा तुहाडी की रहि गई इस टाइम जिंदगी दे विच हुण इह इच्छा एक तां नाम बाणी नाल जुड़िया जावे पूरे मैं सब नूं जिहड़ा भी सिख समाज च प्रेरित करदा उहनां नूं रब दा नां लिया जावे बाकी मेरी इच्छा बच्चां नूं भी पूरी है कमाई दे साधनां नूं भी पूरी है घर बार भी पूरा कोई इच्छा नहीं परमात्मा दा नां लैण दी ज़्यादा इच्छा है पूरी इच्छा ही है ਹੋਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿੰਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਨਮ ਲੈ ਕੇ ਜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਆ ਤੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਛਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ ਜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਇੱਛਾ ਰਹਿ ਗਈ ਹੋਵੇ ਜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਇੱਛਾ ਤਾਂ ਉਹੀ ਆ ਵੀ ਸਾਰੇ ਸੱਚਾਈ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲੋ ਜੀ ਝੂਠ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਨਸ਼ੇ ਪੱਤਿਆਂ 'ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਸਭ ਤੋਂ ਇੱਕ ਆਪਦਾ ਸੱਚਾਈ 'ਤੇ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਸੱਚਾਈ 'ਤੇ ਰਹੋ ਸੱਚਾਈ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘੀ ਆ ਜਿਹਨੇ ਝੂਠ ਗੱਲ ਕੋਈ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਉਹ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਜਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹਾਂ ਉਹ ਛੇਤੀ ਬੰਦਾ ਡਾਵਾਂਡੋਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਮਾਰ ਕੇ ਸਮਾਜ 'ਚੋਂ ਕੱਟਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੱਚਾਈ 'ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਸੱਚ ਬੋਲਣਾ ਪੈਂਦਾ ਝੂਠ ਵਾਲੇ ਨੂੰ 10 ਵਾਰੀ ਬੋਲਣਾ ਪੈਂਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਂ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਪਲ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਜੀ ਕੋਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਪਲ ਜੀ ਹੋਰ ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਪਲ ਦੱਸੋ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਲ ਪਰਿਵਾਰ ਕੀ ਹੈ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਘਰ ਨਾਲ ਜੁੜ ਕੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੁੜੇ ਹਾਂ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਾਂ ਰੱਖੀਆਂ ਜੀ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹਾਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਕਹੋ ਨਾ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਾਨੂੰ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਮਿਲਿਆ ਜੀ ਬਹੁਤ ਨੇੜੇ ਹੋ ਕੇ ਮਿਲਿਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਉਹ ਤੋਂ ਮੰਗਦੇ ਗਏ ਦਿੰਦਾ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਮੰਗਦੇ ਗਏ ਦਿੰਦਾ ਗਿਆ ਉੱਥੇ ਬਾਬਾ ਨਿਧਾਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਗੱਦੀ 'ਤੇ ਬਾਬਾ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਕਾਰ ਸੇਵਾ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਆ ਜੀ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਸ ਕੇ ਹਾਂਜੀ ਪੂਰੇ ਕਾਰਜ ਪੂਰੀ ਕਲਕੱਤੇ ਦੇ ਕਾਰਜ ਪੂਰੇ ਕਰਦਾ ਵਾ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਠੀਕ ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਦੀ ਕਮਾਈ 'ਚੋਂ ਆਪਦਾ 10-10 ਕੱਢਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਜੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੀ ਬਰਕਤ ਹੈ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਘਾਟ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਰੱਖਦਾ ਅਤੇ ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਨਾਮ ਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਹਰ ਸਾਲ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਵੀ ਆਓ ਜੇ ਕੋਈ ਲੋੜ ਬਣਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਜੋ ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਦਾ ਵਰਦਾ ਦਿਓ ਪਰ ਜੈਨੀਅਨ ਕੇਸ ਹੋਵੇ ਅੱਛਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਨੌਜਵਾਨ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰਕ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕੀ ਸੰਦੇਸ਼ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ ਬਈ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬਾਣੇ 'ਚ ਰਹੋ ਜੀ ਬਾਣੇ 'ਚ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪੇ ਨਸ਼ਾ ਪੱਤਿਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਜੀ ਬਾਕੀ ਮਿਹਨਤੀ ਬਣੋ ਜੀ ਕੋਈ
माड़ी सोच ना सोचो, नैगेटिव सोच कदे ना मन च सोचो, पॉजिटिव ही सोचो तो बंदे तो सारे काम जी सही हो जाते हैं। कोई गल नहीं है, मेहनत करो। पिता जी का परिवार पूरा संयोग सीगा, वो छोटा भाई साहब तो पढ़ता ही बुजुर्गों का बहुत संयोग रहा। ठीक है जी, होर तुसीं कोई संदेश अपने अपने देश विच बैठे प्रदेशों विच बैठे पंजाबियों नूं आखिर दे विच की संदेश देना चाहुंदे आ जी, तरक्की वास्ते जिंदगी दी? ओही मैं तां कहूंगा भी मेहनत करो जी, मेहनत दे पिछे मत्थे दीआं लकीरां भी बदल जांदियां जी, जे तुसीं सच्ची तरह मेहनत करदे आ, मेहनत ते परमात्मा भी तुहाडी मदद करदा है। ते आलस ना करो किसी भी काम च जी, टाइम ते सारे काम करो जी, ते परमात्मा सब वध तों वध दिंदा है। बाणे च रहो, ज्यादा मैं कहना बाणी बाणे च रहो। एक सर होर सोतों सवाल पूछना सी भी, जी नौजवान जी पीढ़ी आ उन्हें मन के बच्चे इन्नी तमन्ना वा किधर जमीन बेच के किन्नी घरना घल के बहर नू जाना, बहर नू जाना, बहर का नशा एक की है जी, उधर की पैसा ज्यादा कि आराम ज्यादा जी? उधर एक ना जो उधर लोग चले गए वो जो तो इधर आ जाते, मेहनत तो उत्थे करनी पैंदी सब नू, आपके घर तो जाना तो उतना दूर आओ, कोई भी मेहनत कर तो उत्थे डरदे नहीं गे, करी जांदे आ। उन्नी मेहनत कि इत्थे कीती जावे जी, कोई खास फर्क नहीं है उत्थों के पैसे ते इत्थों के पैसे। ठीक है, हुण साडे मुंडे नू उत्थों साडे रिश्तेदार उहदे यार दोस्त कहिंदे वी तू इत्थे आ जा, इत्थे आ जा, पर मैं उन्हों रोकिया होया वी नहीं आपां बाहर नहीं जाना, जो भी करना इत्थे करना। इसे करके मैं पंजाब आ के मुड़ के दुबारे आपदा घर पाया भी, पंजाब नाल साडा बनिया रहे, चाहे असीं बाहरले देशों च भी रहिंदे आ उत्थे रहिंदे तां उह वी आ के पाउंदे आ, पर असीं इत्थे हिंदुस्तान दे विच वी रह के पंजाब तों दूर महसूस कीता आपदे आप नूं, हालांकि उत्थे वी साडा घर बार सोहणा आ, पर फिर भी असीं पिंड दा पिंड दी मिट्टी नाल जुड़े हुए, पिंड दे सारे लोकां नाल जुड़े हुए करके, पिंड नाल प्यार करके सानूं मुड़ के फिर उह प्यार ने इत्थे लिआंदा वापस गल। 40 साल बाद असीं काम करके फिर वापस इत्थे आ गए। कोई आखर दे विच कोई मैसेज कोई मेरे तो यही प्रेरणा सारे नौजवानों भी गुरु वाले बनो, बाणे च रहो, नाम ना जुड़ो, वो चीज़ में जो तुम जुड़ जाओगे थोड़े मन च एड्डी दलेरी आजूगी, नशे पत्ते तो दूर, थोनू मेहनत करनू थोनू परमात्मा भी थोड़े ते सारी बख्शिश रखूगा, तो थोनू किसी चीज़ की घाट नहीं रह सकती। मेहनत करोगे कोई आ जो साहब जो किसानी का मुद्दा उठाया वा जो मोदी ने अपना रेडीनेस जारी किया जी, ये बारे कुछ कहना चाहते ये थोड़ी वैसे साड़ा सवाल तो बनता नहीं गा जी, थोड़ी लाइफ ना रिलेटेड तो है नहीं गया, एक राजनीतिक भी तुम दसो भी बार की कहना चाहते कर दो। हाँ जी, अखीर कहना चाहते अखीर मैं अज की पीढ़ी नौजवान पीढ़ी यही कहना चाहना, एक तो नशा पत्तियां तो दूर रहो, दूजा मेहनत करो, बाहर जाने की कोई लोड़ नहीं है, जे तुसीं इत्थे मेहनत करोगे बाहर ना भी वधिया इत्थे आपां नूं आमदन मिल सकती है, तो कोई बाहर कोई ज़्यादा नहीं है इहदे च, असीं बाहर नहीं जाते, असीं तां महाराष्ट्र चों भी इत्थे दुबारे फिर पंजाब च आ के बस गए, वो घर तां ही इत्थे नवां पाया, तां ही भाई असीं आउण जाण साडा पंजाब नाल इह मिट्टी नाल प्यार है, तो आउण जाण बणिया रहे हमेशा। बाकी इत्थे पिंड विच फिर भी कोई बंदा लोड़बंद हो असी हमेशा तत्पर रहांगे, अगे वास्ते भी किसी ने कोई चीज़ की लोड़ है जिन्ना असी कर सकते हैं, हर साल आप पंचायत में आके कुछ ना कुछ सेवा दे के जाने, सेवा करके जाने। ये सन सरदार जगतार सिंह बंबे वाले जिन्होंने अपने बचपन तो लेके हुण तक की लाइफ का जिन्ना भी सारा सीगा राउंड सानू विस्तारा दसिया, उन्होंने एक पूर्ण तौर पर एक जिहड़ा ज़्यादा फोकस रख्या वा भी मेहनत करो, सदा सच बोलो, सच्चाई भी हमेशा जित हुंदी आ, अते जो मेहनती बंदा वा वो कदे वास्ते भुखा नहीं मर सकता। होर जो मेरे वीर जिहड़े बाहरले विदेशों नूं भजदे आ उन्हां नूं भी उन्होंने खुल के दसिया कि जे बंदा जिन्नी जाके बाहर मेहनत करदा इन्नी मेहनत इधर करे तां उदों वध पैसे कमा सकदा। इन्ना कुछ मैं कहिंदा होया खिमा जा चुका, अते सरदार जगतार सिंह बंबेवाल दा धन्नवाद करदे आ साडे चैनल ते इंटरव्यू देने लई।